तो अगर आप ये कॉम्बो सेट ऑर्डर करते हो मीशो से तो आपको मिलेगा ये ग्लू गन, उसके साथ ये 5 ग्लू स्टिक, ये डुअल साइड स्क्रू ड्राइवर, ये वायर कटर, ये मैग्नीफाइंग ग्लास, ये लाइन टेस्टर और ये जो आप सोल्डरिंग करोगे उसके लिए जो केमिकल होता है पेस्ट, एक पीवीसी टेप, एक पतला सा क्लिपर, ये 25 वाट का सोल्डरिंग आयरन और ये सोल्डरिंग के लिए कॉयल। तो ये पूरा कॉम्बो सेट आपको मिल जाएगा मीशो में 280 से 300। सबका क्वालिटी आप देख सकते हो काफ़ी टॉप नॉच है और इसी ब्रांड का सारा प्रोडक्ट। होप यू लाइक इट, यू कैन परचेज इट।